भारत ने COP26 जलवायु शिखर सम्मेलन में क्या क्या संकल्प लिए। तो ग्लोसी में COP26 जलवायु शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संकल्प लिया कि 2070 तक शून्य कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल कर लेगा। भारतीय प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत 2021 से 2030 के बीच कार्बन उत्सर्जन में 1 टन की कमी करेगा। उन्होंने कहा कि 2030 तक भारत अपनी 50% ऊर्जा ज़रूरत अक्षय ऊर्जा से पूरी करेगा।